यार मैनू तो अपने टैलेंट का पता ही नहीं सी। मैं इन्ने विंगे सीधे मुंह बना सकनी, इन्नियां गल्लां कर सकनी, इन्नी जुबान चला सकनी, इन्नी हाजर दिमाग हो सकनी, हर किसी नूं मैं 1 मिनट तो पहले छेल के रख सकनी। मैनू अपने टैलेंट का शादी तो बाद पता लग्या यार। इन्ना हसन खेडन वाली मूँह च जुबान ही नहीं सी, गल का जवाब ही नहीं सी आंदा। खुश मिजाज हो के मैनू पता ही नहीं सी है मैं एडी सड़गल भी हो सकनी है। मैनू पता ही कोई नहीं सी है कि मैं इन्नी जुबान चला सकनी, मेरे मुंह च भी जुबान हैगी। यार मेरे ऐसे ऐसे टैलेंट खोल के सामने आए। विआह तो बाद मैनू पता चलिया कि औरत दे अंदर इन्ने ने टैलेंट हुंदे है। बस फर्क इन्ना है कि शादी तो पहले सानू कोई छेड़दा नहीं, कोई कुछ कहंदा नहीं। इस वास्ते असीं अपनी खूबियां ते कदी गौर नहीं किया। शादी तो बाद जो लोग आके सानू गल्लां करदे ने, ताने दिंदे ने, हाय उस टाइम पता लगदा ने असीं किन्ने टैलेंट ते यार मालक हाँ।